गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो यार गाइस, आज पता है क्या हुआ, गाड़ी में ना सिस्टम लगा हुआ है बहुत हैवी बेस। तो उसमें क्या हो रहा है ना कि यार जैसे ट्रबल बढ़ा रहे हैं ना, तो बेस नहीं आ रहा, ट्रबल ट्रबल आ रहा है। मतलब बहुत पैनी पैनी आवाज़ आ रही है। तो अभी है ना वही दिखाने के लिए जा रहे हैं। सुनील भाई है हमारे एक कार एसेसरी, उनको आपको दिखाते हैं उनकी शॉप। तो वही अब ठीक कराने जा रहे हैं। तो अभी चलते हैं गाड़ी पे, पार्किंग में खड़ी गाड़ी निकालते हैं और फिर चलते हैं सुनील भाई के पास। तो गाइस ये आ गए हैं पार्किंग में, ये खड़ी अपनी गाड़ी नियोज़। अब इसको निकालते हैं और चलते हैं सुनील भाई के पास। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसकी आवाज़ में प्रॉब्लम क्या आ रही है, कितना ज़्यादा ट्रबल आ रहा है इसमें। जोड़े यार बथेरे नी एटीट्यूड दा रखण रखाना चौपर रख दे जेरे नी एटीट्यूड दा रखण रखाना चौपर रख दे जेरे नी चौपर रख दे जेरे नी ओ नाचो ना जानी टोचन फतेह करा दांगे जे पैगी तोड़ना फोन मार दी मिट्टिए हम बुला दांगे। नहीं सच्ची नखरा जा चल तेरे भलेखे दूरों वेख वेख के कोई नूर जिवें गोल्ड च चलिया भाई ये आ गया सोनू भाई की कार की एसेसरीज की दुकान पे। देख लो, साकला कार एसेसरीज़ है। इधर से आओगे राजागढ़ की साइड से नांगलोई रोड पे पड़ेगी, 200-300 मीटर आगे। और इधर से नांगलोई से आओगे तो यहाँ पड़ेगी ये दुकान। बिल्कुल रीज़नेबल प्राइस। ये खड़ी अपनी धन्नो, ये हमारे भाई जी काम करने वाले, एक नंबर का काम करते हैं ये। अभी भाई की दुकान में चलते हैं अंदर। ये तो सोनू भाई लगे हुए हैं। भाई हमारी गाड़ी का पता नहीं कब नंबर आएगा यार। अभी भाई से काम करवाते हैं। कुछ भी लेना हो तो सोनू भाई की दुकान पर विजिट ज़रूर करो। तो भाई ये आ गए सोनू भाई के पास। ये रहे हमारे सोनू भाई। कुछ भी काम कराना हो गाड़ी से रिलेटेड, स्पीकर कुछ भी काम कराना हो तो सोनू भाई को याद किया जाए। बिल्कुल जी, बिल्कुल। बहुत बढ़िया काम होगा भाई। मैं यहाँ गाड़ी लेके आया था ना, ही सारा काम यहीं कराता हूँ मैं। और रीज़नेबल प्राइस मिलेंगे, बिल्कुल सारा सामान मिलेगा A to Z गाड़ी का। कुछ भी बाहर लेने की ज़रूरत नहीं है। एक बार आओ और सब लगवा के यहाँ से वापस जाओ। अभी मैंने सिस्टम सेट कराना है सोनू भाई से थोड़ा, तो अभी काफ़ी भीड़ हो रही है। देख लो, भीड़ से ही अंदाज़ा लगा सकते हो आप भाई की वैल्यू। अभी तो मेरी गाड़ी वेटिंग में चल रही है, 4 गाड़ी खड़ी है। तो इसी चीज़ से आप भाई की वैल्यू का अंदाज़ा लगा लो। गाइस लोकेशन वगैरह मैं अपनी वीडियो के लिंक में डाल दूँगा, दुकान की लोकेशन भी, तो ताकि आपको सर्च करने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। भाई सीट कवर वगैरह कुछ भी लेना हो सोनू भाई की दुकान से ले सकते हो। भाई मैंने नियोज़ में सीट कवर लगवाए, मैं दिखाता हूँ आपको सीट कवर। ये देखो भाई, VIP सीट कवर लगवाए थे नियोज़ में भाई से, बिल्कुल रीज़नेबल प्राइस में। तो किसी भाई को सीट कवर, एम्पलीफायर, बेस ट्यूब, सारा एसेसरीज़ का कुछ भी लगवाना हो तो सोनू भाई की दुकान पे आके ज़रूर संपर्क करें। तो भाई सेटिंग करा लिया गाड़ी की, सोनू भाई ने बेस एक नंबर का सेट कर दिया है। तो मैं सबको रिकमेंड करूँगा यहाँ पे आके काम कराओ भाई। इतना ज़बरदस्त सिस्टम लग रहा है गाड़ी में। किसी को और लगानी हो तो वो भी आ सकता है आवाज़ के मामले में। तो अभी चलते हैं, रियांस के है ना छुट्टी का टाइम होगा, रियांस को लेने चलते हैं उसके स्कूल। तो भाई गाड़ी का काम ठीक करवा लाए थे, नहा धो लिए, अब खाएँगे खाना। नाइट हो गई है भाई, काम भी करना है, लैपटॉप रखा आपको दिख रहा है, काम भी करना है, शूट भी करनी है नाइट शिफ्ट। तो अभी करते हैं ब्लॉग को यहीं एंड। आशा करता हूँ आपको पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, बहुत ज़रूरत है आपके सपोर्ट की। प्लीज़ सब्सक्राइब। बाय बाय।